Hello everyone, I am Iqbal Rasool and our today's topic is mechanism of respiration. As we have already learned about the organs which are involved in respiration, now today we will deal with the mechanism of respiration. ये जो मैकेनिज्म ऑफ जो रेस्पिरेशन है या हम कहेंगे मैकेनिज्म ऑफ द ब्रीथिंग दिस मैकेनिज्म ऑफ रेस्पिरेशन आर ब्रीथिंग ठीक है वेंटिलेशन इज द एक्ट ऑफ ब्रीथिंग इसमें क्या होता है इसमें एक्चुअली द मूवमेंट इट इन्वॉल्व्स द मूवमेंट ऑफ एयर इनटू एंड आउट फ्रॉम लंग्स द मैकेनिज्म ऑफ पल्मोनरी वेंटिलेशन आर ब्रीथिंग आर रेस्पिरेशन इन्वॉल्व्स एक्चुअली द प्रेशर डिफरेंस which is created inside our body, which is created inside our lungs, which is created inside our alveolar fluid, and which is created outside our body, that is in case of atmosphere. And it involves the following setups, or following pressures. Number one, atmospheric pressure. Which is noted by PATM number 2 intra alveolar pressure that is PIP sorry PAP number 3 intra alveolar pressure denoted by PIP and this atmospheric pressure is outside the body this is inside the alveolus or inside the alveoli and this is inside the pleural fluid These two pressures, number second and number third, these depend on the characteristics of the lungs. लेकिन ये जो ability होती है to inhale or to exhale air, This depends upon the pressure which is present, that is pressure number 2 and pressure number 3, that is intra-alveolar pressure and intra-pleural pressure, which are present inside our body, which are present in the lungs, and the atmospheric pressure. This depends, the intake and exchange, the simply exchange of gases depends upon the these two, three pressures, which are different at different times. During the inhalation and during the exhalation. First, atmospheric pressure. PATM. P means pressure and ATM means atmospheric. And what is the atmospheric pressure? It is simply the force exerted by the gases which are present in atmosphere, which are present in air. It is the force which is exerted by the gases on any surface. But if we take a human body, then it is outside the human body. How much force is created by the atmospheric gases? Okay. Uske baad kya hota hai? This atmospheric pressure is measured. This atmospheric pressure can be measured in unit atmosphere. What is this unit atmosphere or simply ATM? Note one unit of ATM that is one ATM is equal to
ठीक है। उसके बाद क्या होता है, इसके बाद हम दूसरा जो प्रेशर लेंगे इंट्रा एल्वियोलर प्रेशर, इसका दूसरा नाम है इंट्रा पल्मोनरी प्रेशर। इट इज द प्रेशर विच इज प्रेजेंट इन द एल्वियोलाई ऑफ लंग्स। ठीक है, इट इज प्रेशर विच इज प्रेजेंट इन द एल्वियोलाई ऑफ द लंग्स एंड इट ऑलवेज चेंजेस ड्यू टू द डिफरेंट फेजेस ऑफ द रेस्पिरेशन, ड्यू टू द डिफरेंट फेजेस ऑफ द ब्रीथिंग, दैट इज इनहेलेशन एज वेल एज एक्सहेलेशन। इट ऑलवेज चेंजेस एंड इट ऑलवेज इक्वलाइजेस with the atmospheric pressure. और इसके बाद जो तीसरा है that is intra pleural pressure, ये क्या होता है, एट इंट्रा प्लूरल प्रेशर इज द प्रेशर विच इज प्रेजेंट विद इन द प्लूरा। That is within visceral and parietal pleura. ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं। लेकिन ये जो इंट्रा प्लूरल प्रेशर जो होता है इट ऑल्सो चेंजेस विथ रेस्पेक्ट, जो ये इंट्रा एल्वियोलर प्रेशर जो होता था ये भी चेंज होता है विथ रेस्पेक्ट टू चेंजेस इन द ब्रीथिंग, विथ रेस्पेक्ट टू द different phases of the breathing. It also changes in different phases of the breathing due to the certain characteristic features of the lungs. It is always lower or negative than what intra-alveolar pressure, alveolar pressure. Thus, atmospheric pressure. समझ में आ रहा है कि नहीं। जो फ्यू कैरेक्टरिस्टिक जो लंग्स के होते हैं दिस रेस्पेक्ट दिस इज रेस्पॉन्सिबल फॉर व्हाट, दिस इज रेस्पॉन्सिबल फॉर द प्रेशर विच इज लोअर इन केस ऑफ इंट्रा प्लूरल प्रेशर एंड आल्सो इट इज नेगेटिव देन व्हाट, इट इज आल्सो नेगेटिव देन इंट्रा एल्वियोलर प्रेशर। This intra-alveolar pressure always is equal to the atmospheric pressure. When the intra-pleural pressure is lower than the intra-alveolar pressure, that means this intra-pleural pressure is always less than or it is negative to that of the atmospheric pressure. Number third jo tha, that was intra-pleural pressure. This intra-pleural pressure always fluctuates during the respiratory cycle, that is during expiration as well as inspiration, but this intrapleural pressure remains about 40 mm of Hg throughout the cycle. ठीक है, यहां पे क्या होता है, यहां पे जो प्रेशर डिफरेंस जो होती है दिस इज रेस्पॉन्सिबल फॉर द फ्लो ऑफ, प्रेशर डिफरेंस इज रेस्पॉन्सिबल फॉर फ्लो ऑफ गैसेस। अगर हम इंस्पिरेशन की बात करेंगे यहां पे इंस्पिरेशन के दौरान क्या होता है, अगर हम साइकिल में टू पार्ट्स होते हैं दैट इज रेस्पिरेटरी साइकिल में दो पार्ट्स होते हैं, एक इंस्पिरेटरी फेज एंड दूसरा एक्सपायरेटरी फेज। जो इंस्पिरेटरी फेज जो होता है, जो इंस्पिरेशन के दौरान क्या होता है, ड्यूरिंग इंस्पिरेशन द प्रेशर इज क्रिएटेड। यहां पे इंस्पिरेशन के दौरान क्या होता है,
यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है वो ग्रेट प्रेशर ग्रेटर होता है एज कंपेयर टू एल्वियोलर प्रेशर, इंट्रा एल्वियोलर प्रेशर विच इज इंटर ग्रेटर देन इंट्रा प्लूरल प्रेशर। ठीक है, ज्यूरिंग इंस्पिरेशन एटमॉस्फेरिक प्रेशर इज ग्रेटर देन द प्रेशर विच इज प्रेजेंट इन द एल्वियोलर, दैट इज एल्वियोलर प्रेशर, दैट इंट्रा एल्वियोलर प्रेशर एंड विच इज ग्रेटर देन इंट्रा प्लूरल प्रेशर एंड रिवर्स इज इन केस ऑफ एक्सपायरेशन एंड दिस इज द प्रिंसिपल ऑफ रेस्पिरेशन। ऑन दिस प्रिंसिपल द एक्सचेंज ऑफ गैसेस ऑकर्स, द एक्सचेंज ऑफ गैसेस ऑकर्स, दैट इंस्पिरेशन एंड रेस्पिरेशन ऑकर्स बाई दिस प्रिंसिपल। ये जो पल्मोनरी वेंटिलेशन जो होती है इट कंसिस्ट ऑफ टू मेन फेजेस, दैट इज इंस्पिरेटरी फेज और इंस्पिरेशन एंड सेकेंड इज एक्सपायरेशन। ठीक है, इंस्पिरेशन का मतलब क्या होता है? इट सिंपली मीन्स इनहेलेशन, दैट इज इनटेक ऑफ ऑक्सीजन। लेकिन इसमें क्या होता है, बिफोर वी प्रोसीड इन इंस्पिरेशन मैं पहले बताऊंगा यहां पे क्या होता है। यहां पे दो टाइप्स के मसल इन्वॉल्व होते हैं, एक होता है डायफ्राम, नेक्स्ट इज एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल। इनका रोल होता है एक्सपायरेशन में भी, इनका रोल होता है इंस्पिरेशन में भी। सिंपली इनका रोल होता है रेस्पिरेशन में या पल्मोनरी वेंटिलेशन में। लेकिन अगर किसी वक्त अगर हमें ज्यादा गैसी चाहे, ज्यादा ऑक्सीजन चाहे, तो उस वक्त और एडिशन हो जाती है मसल्स की। लेकिन नॉर्मल ब्रीथिंग में, नॉर्मल वेंटिलेशन में दीज आर इन्वॉल्वड। और अगर हम इंस्पिरेशन की बात करेंगे, इंस्पिरेशन में डायफ्राम को क्या होता है और एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स को क्या होता है, और यहां पे बिफोर वी प्रोसीड अहेड इन इंस्पिरेशन और एक्सपायरेशन व्हाट आर द मूवमेंट्स विच आर इन्वॉल्व इन द डायफ्राम एंड व्हाट आर द मूवमेंट्स विच आर इन्वॉल्व इन एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स। हम यहाँ पे मूवमेंट्स पहले सीखेंगे, मूवमेंट्स कौन कौन सी होती है और किस तरीके से होती है। पहले मैं आपको समझाऊंगा आउटवर्ड, इसका अपोजिट है इनवर्ड। ठीक है, समझ में आ रहा है कि नहीं? आउटवर्ड का मतलब होता है बाहर की तरफ और इनवर्ड का मतलब होता है अंदर की तरफ। समझ में आया? उसके बाद और एक मूवमेंट होती है, दैट इज अपवर्ड एंड इसका अपोजिट होता है दैट इज डाउनवर्ड। These are the two movements which are involved during the whole cycle of the respiration, during the whole cycle of the pulmonary ventilation or breathing. ठीक है, अब देखेंगे inspiration में क्या होता है। Diaphragm की अगर हम बात करेंगे, diaphragm को क्या होता है और external intercostal muscles को क्या होता है। ठीक है, diaphragm, ये जो diaphragm होता है नीचे की तरफ होता है, ये lungs ऊपर होते हैं, उसके नीचे क्या होता है diaphragm होता है। समझ में आया? और एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल जो होते हैं वो बाहर की तरफ होते हैं, ऑन द चेस्ट साइड, और वो एब्डोमेन साइड से होते हैं। उसके बाद क्या होता है, ये जो डायफ्राम होता है ड्यूरिंग इंस्पिरेशन, इंस्पिरेशन के दौरान क्या होता है, दिस डायफ्राम गेट्स कंट्रैक्टेड, ये कंट्रैक्ट होता है ड्यूरिंग इंस्पिरेशन। हमने बताया कि डायफ्राम कंट्रैक्ट होता है, जब डायफ्राम कंट्रैक्ट होता है और उसकी मूवमेंट होती है डाउनवर्ड होता है, डाउनवर्ड मूव होता है। ठीक है, उसके बाद जो एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल जो होते हैं इनकी मूवमेंट कैसी होती है, ये आउटवर्ड हो जाते हैं। ठीक है, यहां पे मैंने बताया कि आउटवर्ड और डाउनवर्ड इसमें फर्क है, अपवर्ड और इनवर्ड इसमें फर्क है। आउटवर्ड का अपोजिट है इनवर्ड,
अपवर्ड का अपोजिट है डाउनवर्ड्स। यहां पे जो डायफ्राम है मैं भी यहां से दिखाऊंगा, या यहां पर जो डायफ्राम है, डायफ्राम गेट्स डाउनवर्ड्स बट इट कंट्रैक्ट्स एट दैट टाइम, इट कंट्रैक्ट्स एंड मूव्स टुवर्ड्स द डाउनसाइड और टुवर्ड्स द एब्डोमेन, व्हाइल एज द एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल जो होते हैं दीज मूव आउटवर्ड्स, दीज मूव दे फॉर्म बल्जिड लाइक स्ट्रक्चर, दीज मूव आउटवर्ड्स दैट इज आउटवर्ड स्ट्रक्चर एंड विद द हेल्प ऑफ दिस मूवमेंट, विद द हेल्प ऑफ दिस मूवमेंट व्हेन द डायफ्राम मूव्स डाउनवर्ड्स एंड एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मूव्स आउटवर्ड्स देन द सर्फेस एरिया गेट इज इंक्रीज इन साइड द थोरेसिक कैविटी एंड दस द प्रेशर डिफरेंस, एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू देयर इज अ प्रेशर डिफरेंस एंड दिस द एयर विच इज प्रेजेंट आउटसाइड द बॉडी इट एंटर्स इजिली इन टू द बॉडी थ्रू द रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट एंड द लंग्स गेट्स एनलार्ज्ड एंड आफ्टर एनलार्जमेंट, जब ये एनलार्ज होते हैं वहां पे इनहेलेशन होती है, वहां पे ऑक्सीजन एंटर हो जाता है और इसके बाद ये जो लंग्स भी होते हैं उनका साइज भी बढ़ता है ड्यू टू द रिलैक्सेशन, वहां पे हमने बताया जो हमने लास्ट के लेक्चर में हमने पढ़ा है लंग्स का जो स्ट्रक्चर वो कंट्रैक्ट कैसे होते हैं और रिलैक्स कैसे होते हैं। यहाँ पर जब वो एक्सपेंड होते हैं, जब लंग्स एक्सपेंड होते हैं, जब अंदर ज्यादा एरिया बन जाता है और जब ज्यादा एरिया होता है उसके बाद जो एयर बाहर होता है उसको इजी होता है कि वो एंटर हो जाता है। उसके बाद एक्सपायरेशन जो दूसरा है, एक्सपायरेशन का मतलब क्या होता है, एक्सपायरेशन इज द सिंपली रिवर्स ऑफ इन रिवर्स ऑफ इंस्पायरेशन दैट इज यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड की रिमूवल होती है, ठीक है। और इस वक्त क्या होता है, इस वक्त ये डायफ्राम और इंटर एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स को क्या होता है फिर से बताएंगे, यहां पे इनको क्या होता है, ये जो डायफ्राम है और एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल जो होते हैं इनकी फंक्शन, उनकी मूवमेंट कैसी होती है, ठीक है। ये जो डायफ्राम होता है यहां पे डायफ्राम रिलैक्स होता है, जब ये रिलैक्स होता है उसके बाद ये इसकी मूवमेंट के अपोजिट होगा, यहाँ पे डाउन होल्ड होता है और इसमें क्या आएगा, अपवर्ड आएगा, ठीक है। एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल यहाँ पे क्या हुए थे, यहाँ पे वो आउटवर्ड हुए थे, यहाँ पे वो इनवर्ड जाएंगे, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं, फिर से यहाँ पे समझाऊंगा। यहाँ पे एक्सपायरेशन के दौरान क्या होता है, डेट इज रिमूवल ऑफ द कार्बन डाइऑक्साइड एज अ वेस्ट प्रोडक्ट, लेकिन जब हम देखिए आगे वेस्ट प्रोडक्ट है या नहीं है, लेकिन पहले हम बता दिए ये कि वेस्ट प्रोडक्ट है। देखो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो रिलैक्सेशन होती है, जब डायफ्राम रिलैक्स होता है, अभी ये कंट्रैक्टेड फॉर्म में था, जब ये रिलैक्स होता है ये ऐसे बनाता है बल्जिंग लाइक स्ट्रक्चर एंड इट मूव्स अपवर्ड्स, ठीक है, एंड इट मूव्स अपवर्ड्स। ऑल्सो हमने पहले बताया था क्या, एक्सटर्नल इंटरकोस्टल मसल्स वो आउटवर्ड हो गए थे इस तरीके से बल्जिंग शेप स्ट्रक्चर बनाया था उन्होंने, उसके बाद वो इनवर्ड हो जाएंगे, उसके बाद इसका रिवर्स होता है वो अंदर की तरफ जाएंगे, जब वो अंदर की तरफ जाएंगे तो अंदर में जो थोड़े से कैविटी जो होती है वहां पे एरिया कम हो जाएगा, जब एरिया कम हो जाएगा इसका मतलब होता है कि जो लंग्स जो होते हैं दे आल्सो कंट्रैक्ट एंड व्हेन द लंग्स आल्सो कंट्रैक्ट देन दे इफ्लक्स देन दे रिलीज द कार्बन डाइऑक्साइड आउटसाइड बिकॉज इन लंग्स द प्रेशर इज लेस एज कंपेयर टू एटमॉस्फेरिक प्रेशर दैट इज इंट्रा एल्वियोलर प्रेशर एंड आल्सो इंट्रा एल्वियोलर प्रेशर विच इज लेस देन दैट ऑफ द एटमॉस्फेरिक प्रेशर दस द कार्बन डाइऑक्साइड मूव्स आउट फ्रॉम द लंग्स। उसके बाद जो रेस्पिरेटरी साइकिल जो है, रेस्पिरेटरी साइकिल में हमने क्या पढ़ा, रेस्पिरेटरी साइकिल में इनहेलेशन ऑफ द गैसेस एंड एक्सहेलेशन ऑफ द गैसेस। उसके बाद हम देखेंगे ये जो रेस्पिरेटरी वॉल्यूम का मतलब क्या होता है, एंड कैपेसिटीज या रेस्पिरेटरी कैपेसिटीज का मतलब क्या होता है। ये जो रेस्पिरेटरी वॉल्यूम और रेस्पिरेटरी कैपेसिटी जो होते हैं, इट इज सिंपली एसोसिएटेड विद द रेस्पिरेटरी साइकिल एंड इन द रेस्पिरेटरी साइकिल इन्वॉल्व्स वन इनस्पिरेशन एंड वन एक्सपिरेशन, पॉइंट टू बी नोटेड। एंड इन दिस रेस्पिरेटरी वॉल्यूम और रेस्पिरेटरी कैपेसिटीज इट कंसिस्ट्स ऑफ द फोर मेन टाइप्स, दैट इज फर्स्ट वन इज टाइडल वॉल्यूम, नेक्स्ट रेसिड्यूअल वॉल्यूम, इनस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम
And number last is expiratory reserve volume. ठीक है, दीज आर द फोर वॉल्यूम्स विच आर एसोसिएटेड विद द रेस्पिरेटरी साइकिल. पहले हम लेंगे टाइडल वॉल्यूम को. टाइडल वॉल्यूम को शॉर्ट फॉर्म हम लिखते हैं टीवी. ठीक है, इट इज सिंपली द अमाउंट ऑफ एयर दैट इनहेल्स ड्यूरिंग दैट वी इनटेक ड्यूरिंग द नॉर्मल रेस्पिरेशन एंड इट इज अबाउट 500 ml. उसके बाद हम दूसरा लेंगे एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम, शॉर्ट नेम ERV. इसका इट इज द अमाउंट ऑफ एयर, अमाउंट ऑफ एयर दैट वी फोर्सिबली एक्सेल एंड इट इज अप टू 1200 ml. के बाद जो तीसरा है डेट इज इंस्पायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम IRV. इट इज द अमाउंट ऑफ एयर डेट वी इनहेल ड्यूरिंग फोर्स्ड इनहेलेशन. उसके बाद चौथा है रेजिड्यूअल वॉल्यूम RV. ये रेजिड्यूअल वॉल्यूम क्या होता है? इट इज द अमाउंट ऑफ एयर दैट इज प्रेजेंट इन द लंग्स After normal respiration, after normal expiration. ये जो residual volume जो होता है, it is simply the amount of air that is present in the lungs after normal expiration. And after expiration, वहां पे जो volume of air present जो होता है, it is ये volume of air जिसका नाम है residual volume, it is responsible for इसका जो फंक्शन होता है, इसकी जो फंक्शन होती है यहाँ पे रेजिडुअल वॉल्यूम की जो फंक्शन होती है वो यह होती है कि ये प्रिवेंट करता है किसको, कोलैप्सिंग ऑफ लंग्स. नाउ फैक्टर्स रेस्पॉन्सिबल फॉर रेट एंड डेप्थ ऑफ ब्रेथिंग or pulmonary ventilation, the rate and depth of breathing is regulated by medulla oblongata and pons. These are the two main centers which regulate the rate and depth of the breathing. And in addition to this, उसके बाद जो factors होते हैं, जो systematic factors जो होते हैं, वो कौन-कौन से होते हैं? The systematic factors are the various factors which regulate the rate and depth of the breathing are carbon dioxide concentration. आज तक हमने पढ़ा है, carbon dioxide is a waste product. लेकिन आज हम पढ़ेंगे कार्बन डाइऑक्साइड वेस्ट प्रोडक्ट अगर है और उसके बाद उसकी और क्या फंक्शन होती है. दिस कार्बन डाइऑक्साइड कंसंट्रेशन इज रेस्पॉन्सिबल फॉर रेट एंड डेप्थ ऑफ द ब्रेथिंग आल्सो. इट देयर आर ऑन द इन द ब्लड कैपिलरीज इन द ब्लड वेसल्स देयर इज द केमोरिसेप्टर्स आर प्रेजेंट. दीज डिटेक्ट द कंसंट्रेशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड. And when these receptors, chemoreceptors detect the carbon dioxide concentration, these either increase the rate or these either decrease the rate and depth of the breathing. After that, there is another that is oxygen concentration or oxygen level in blood. Another factor. उसके बाद जो तीसरा फैक्टर होता है डेट इज हाइड्रोजन आयन कंसंट्रेशन.
Also, hypothalamus plays an important role in regulation of breathing. These are the main factors which are responsible for the rate and depth of the breathing. One point to be noted, आज तक हमने पढ़ा है carbon dioxide is a waste product, but today हमने और एक point सीखा है कि carbon dioxide is a waste product. In addition to that, it is maintains the balance of the, it maintains, it regulates the, it regulates the inhalation as well as exhalation, or in other words, we can also say that it regulates the rate and depth of the breathing or pulmonary ventilation. This was about the mechanism of respiration or pulmonary ventilation or breathing. और उसके बाद जो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक होगा वो होगा गैसेज एक्सचेंज, और वहां पे हम देखेंगे जो ट्रांसपोर्ट ऑफ गैसेज जो होता है वो किस तरीके से होता है. नेक्स्ट मीट यू इन द नेक्स्ट सेशन. दस वी कंक्लूड हियर फ्रॉम द टुडेज टॉपिक. अल्लाह हाफिज़.